हाय गाइस व्हाट्स अप सत श्री अकाल एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे एयरपॉड्स लूप बोट की तरफ से। दिस इज अ प्रोडक्ट बाय बोट। इधर इट इज़ नॉट ANC, एक्टिव नॉइस कैंसलेशन इसमें नहीं है, बट उसके वजह काफ़ी सब है। IP X4 स्प्लैश एंड स्वेट रेजिस्टेंट बीस्ट मोड है, एंड कुछ IWP टेक्नोलॉजी, टाइप सी चार्जर, एम्बियंट साउंड, सो नो ANC, जस्ट एम्बियंट साउंड। ए बॉक्स मैंने पहले भी खुल चुका हूँ, आई हैव ओपन दिस ऑलरेडी। सो दिस इज व्हाट यू गेट इन द बॉक्स। इसमें आपका टाइप सी चार्जर होता है एंड दिस इज सम प्रोटेक्शन इसके लिए इसमें होता है ये बॉक्स। एंड उसके बाद सम गाइड, हाउ टू स्विच इट ऑन, हाउ टू टर्न द ब्लूटूथ ऑन एक्सेट्रा। आपका गारंटी कार्ड, वारंटी कार्ड सॉरी, स्कैन करो एंड आपका वारंटी स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद कुछ नहीं है। हाँ, ये थोड़ा स्टिकर्स दिया था, आई डोंट नो कि कहाँ पर लगाऊं। मेरा बाइक है हिमालयन 450, आई थिंक उसमें उसका टैंक के ऊपर कहाँ पर लगा दूंगा। आई डोंट थिंक इट इज़ वाटर प्रूफ एंड दैट विल बी अ प्रॉब्लम, बट येस, ये सब बॉक्स में आने वाला चीज़ है। ये सब मैं अंदर करता हूँ अभी। And let us now go into the core of our today's discussion. Boat, air air AirDopes loop, कुछ difficult चीज़ है, but boat earbuds, that will be easy, right? So ये over the ear चीज़ है जो आपके कान पे ऐसा लॉक हो जाएगा। इसमें उतना कुछ डिफ़िकल्टी या जो गिरने में चांसेस है वो सब मेरे को आई डिडंट फील इट। कल मैंने जिम गया था एंड जिम में इसको पहनकर आई थिंक अराउंड 1.5 आवर 2 आवर्स की वर्कआउट किया था मैं, एंड एक काफ़ी टाइट से फिटिंग था। दैट वाज वेरी वंडरफुल फ्रॉम बोट। ये है द ईयरबड्स। इसको आप इसमें राइट एंड लेफ्ट मेंशन है, इसको आप ऐसे लगा सकते हो एंड इसको ये भी ऐसे लगा सकते हो। इसका अच्छा चीज़ है कि इट सिट्स टाइटली ऑन योर ईयर। जब आप हिलते हो, जंप करते हो, यू कैन इवन प्ले फुटबॉल विद दिस। आप बॉल हेड से मारते हो भी ये नहीं गिरता है आपका कान से। इट्स अ गुड फिट ऑन द ईयर, बट इट डजंट रियली सिट इनसाइड योर ईयर। ये इधर हैंग होता है, और आपका वो ईयर का होल होता है ना, उससे एंड दिस थिंग देयर इज अ गैप, स्मॉल गैप होता है। बट जब आप म्यूजिक सुनते हो यू कैन इवन हियर द बैकग्राउंड साउंड एंड नॉइस ऑल्सो। ये क्या डिस्टर्ब करता है, इट डिपेंड्स ऑन यू। मेरा पास हेडफोन्स भी है, मैं हेडफोन्स भी यूज करता हूँ, इसलिए जब हेडफोन से बोर हो जाता हूँ आई गो फॉर दिस ओवर द ईयर बड्स। इसलिए आई डोंट एवरी टाइम डिपेंड ऑन दिस। आपको इफ यू आर वेरी डिपेंडेंट ऑन दिस इट विल बी डिफिकल्ट, क्योंकि साउंड का क्वालिटी उतना अच्छा नहीं है, बट इट इज़ रियली गुड। हेडफोन से भी इसमें साउंड अच्छा सा आ रहा था एंड आई वॉज रियली इम्प्रेस्ड कि 1800 रुपीज़ है इसका प्राइस, इसमें उतना अच्छा क्वालिटी म्यूजिक बोट ने दिया है। बट ओनली प्रॉब्लम वॉज दैट ये कान के अंदर नहीं घुसते हैं, थोड़ा बाहर ही रहता है। उसमें आपको थोड़ा बीट या कुछ डिफरेंट लगेगा, बट रियली इफ यू लीव दैट इस प्राइस पॉइंट में ऐसा ईयरफोन्स, आई एम रियली इम्प्रेस्ड। मैंने सोनी भी यूज़ किया था एंड बोट का भी रॉकर्स हेडफोन है मेरे पास, बट जब यह मेरा कान पे था एंड जिम में वर्कआउट कर रहा था, आई फेल्ट फ्री ना। वो हेडफोन आपका हेड पे बैठता है, थोड़ा वेट लगता है एंड सही भी होता है, यू कैन नॉट टर्न दैट मच इजीली। बट इसमें वो प्रॉब्लम नहीं है, यू कैन डू जिम, रनिंग, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करो, ये आपका कान पे ही बेटर रहता है। जब मैंने मेरा फ्रेंड्स को देखता हूँ वो एयरपॉड्स लगाते हैं ना, जब वो इधर उधर घूमते हैं वो गिर जाने का चांसेस है, बट ये इट इज़ लॉक्ड फॉर एवर ऑन योर ईयर्स। ये था मेरा रिव्यूज। इफ यू लाइक प्लेजेंट म्यूजिक, ज़्यादा बीट नहीं सुनना चाहिए, बट इंस्ट्रूमेंट्स वो सब थोड़ा सुनना है काम से, एंड थोड़ा यू वांट टू बी अवेयर ऑफ योर सराउंडिंग्स। जब हम हेडफोन पहनते हैं वे टोटली कट ऑफ है, इसमें वो चांसेस नहीं है। आप रोड पे है, गाड़ी हॉर्न मारता है, वो सब सुन सकते हैं, एंड वो भी एडवांटेज है आजकल का रोड में। यस, दिस वाज माय स्मॉल रिव्यू ऑन बोट का एयरपॉड्स, क्या बोल दो यार, ईयरपॉड्स। ये था मेरा स्मॉल रिव्यू। इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज डू हिट दैट सब्सक्राइब बटन। सी यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग।